नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पे जिसका नाम है HP एस्पिरेंट्स जोन। तो दोस्तों, इतने लंबे इंतजार के बाद कमीशन के द्वारा JOIT पोस्ट कोड 817 का जो टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया गया है। और दोस्तों, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं नोटिफिकेशन। और आपको पता ही होगा कि पिछले साल 1 जुलाई 2021 की मैं बात कर रहा हूं। उस समय आपका जो रिटर्न टेस्ट था, जो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट था, उसका रिजल्ट दोस्तों डिक्लेयर किया गया था। और दोस्तों, 1 साल बाद यहां पे आप प्रोसेस का समय देख सकते हैं। 1 साल बाद दोस्तों यहां पे टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है कमीशन के द्वारा। स्क्रीन पे देखिए दोस्तों, वैसे तो 1867 पोस्टों पे ये रिजल्ट निकालना था, लेकिन दोस्तों जैसे लिटिगेशन में ये भर्ती फंसी, उसके बाद दोस्तों स्क्रीन पे आप देख सकते हैं 1388 पोस्टों के लिए दोस्तों यहां पे कोशिश की जा रही है कि जो लिटिगेशन फ्री पोस्ट्स है उस पे दोस्तों इस भर्ती को कंप्लीट कराने की कोशिश की जा रही है। स्क्रीन पे देख सकते हैं दोस्तों, जनरल अनरिजर्व के केस में 150 पोस्टें कम हुई है। अदर जो आपकी कैटेगरीज है उसमें भी दोस्तों आप देख सकते हैं कि काफी कटौती यहां पे देखने को मिली है। इंपॉर्टेंट डाटा की तरफ दोस्तों अगर हम बात करते हैं, यहां पे दोस्तों जो कैंडिडेट्स है जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट दिया था वो है 17,058। और उनमें से दोस्तों 9576 कैंडिडेट्स ने जो टाइपिंग स्किल टेस्ट है वो क्वालिफाई किया था। और दोस्तों इन कैंडिडेट्स में से जो शॉर्टलिस्ट किए गए हैं जो कैंडिडेट हैं वो है 4332। और दोस्तों ये जो रेशो है ये 1:3 या 1:4 में यहाँ पे रोल नंबर की जो लिस्ट है जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए फर्दर यहाँ पे रिकमेंड किए गए हैं या कमीशन के द्वारा यहाँ पे डिस्प्ले किए गए, वो दोस्तों यहाँ पे लिस्ट दी गई है। तो दोस्तों कांग्रेचुलेशन कहना चाहूंगा उन कैंडिडेट्स के लिए जिन्होंने मेहनत की है और दोस्तों उनका जो रोल नंबर है वो इस लिस्ट में है। और बाकी कैंडिडेट्स दोस्तों होप्स अलाइव रखिए, बहुत सारे एग्जाम्स आ रहे हैं, उनकी प्रिपरेशन दोस्तों जारी रखिए। कभी ना कभी आपका जो एग्जाम है वो क्रैक होने वाला है। दोस्तों इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो इस नोटिफिकेशन के जरिए यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है, सबसे मेन चीज दोस्तों यहाँ पे है जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो प्रोसेस है वो 1 अगस्त से शुरू होगा और 1 महीने में दोस्तों ये कंप्लीट होगा। तो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि सितंबर मंथ में दोस्तों यहाँ पे कोशिश की जाएगी जो फाइनल रिजल्ट है JOIT पोस्ट कोड 817 का वो दोस्तों आने की उम्मीद है। तो दोस्तों कॉन्ग्रेचुलेशन टू ऑल कैंडिडेट्स जिन्होंने दोस्तों मेहनत की है और इस लिस्ट में उनका नाम है। और दोस्तों आप अपने डॉक्यूमेंट आप प्रिपेयर कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों अब 1 महीना के अप्रॉक्सीमेट आपके पास समय है। और दोस्तों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जितने भी आपके डॉक्यूमेंट लगते हैं वो तैयार कर लीजिए। और दोस्तों मैं ऑल द बेस्ट कहना चाहूँगा फाइनल सिलेक्शन के लिए। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे बात की जाए जो कट ऑफ है, वैसे कहा जा रहा है कि हाई कट ऑफ यहाँ पे गई है। दोस्तों मैं ये चाहता हूँ कमेंट सेक्शन में जितने भी कैंडिडेट्स मेरी ये वीडियो देख रहे हैं, हम यहाँ पे कट ऑफ देखना चाहते हैं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कट ऑफ क्या रहा है प्रत्येक कैटेगरी के केस में। आप अपने मार्क्स लिखिए और दोस्तों अपनी कैटेगरी मेंशन करना ना भूलें ताकि हम प्रेडिक्ट कर सके कि प्रत्येक कैटेगरी के केस में जो कट ऑफ रहा है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए वो कितना रहा है। और दोस्तों उसके बाद बहुत ही जल्द जैसे ही इसका अंदाजा लग जाएगा कि कितने मार्क्स कट ऑफ गई है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, एक सेपरेट वीडियो दोस्तों इस पे जरूर बनाई जाएगी ताकि आपको अंदाजा लग सके कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो कट ऑफ है वो कितनी रही है। तो दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।